باب ما يباح من الغيبة chapter unlawful instances of backbiting. علم أن الغيبة تباح لغرض صحيح شرعي لا يمكن الوصول إليه إلا بها وهو ستة أسباب. الأول التظلم، فيجوز للمظلوم أن يتظلم إلى السلطان والقاضي وغيرهما ممن له ولاية أو قدرة على إنصافه من ظالم فيقول ظلمني فلان بكذا. الثاني الاستعانة على تغيير المنكر ورد العاصي إلى الصواب، فيقول لمن يرجو قدرته على إزالة المنكر فلان يعمل كذا فازجره عنه ونحو ذلك، ويكون مقصوده التوصل إلى إزالة المنكر، فإن لم يقصد ذلك كان حراما. الثالث الاستفتاء، فيقول للمفتي ظلمني أبي أو أخي أو زوجي أو فلان بكذا فهل له ذلك وما طريقي في الخلاص منه وتحصيل حقي ودفع الظلم ونحو ذلك، فهذا جائز للحاجة، ولكن الأحوط والأفضل أن يقول ما تقول في رجل أو شخص أو زوج كان من أمره كذا فإنه يحصل به الغرض من غير تعيين، ومع ذلك فالتعيين جائز كما سنذكره في حديث هند إن شاء الله تعالى. Backbiting for a valid Sharia objective is permissible if there is no other alternative for achieving that objective. There are six such objectives. Number one, to rectify an injustice. It is permissible for the person who was treated unjustly to complain to the ruler, judge, or others who have the authority or ability to mete out justice to the person who acted unjustly. He may say, so and so person has wronged me. Number two, seeking help to change a wrong and return the wrongdoer to the right path. He may therefore say to the one whom he hopes he has power to remove the wrong, so and so committing such and such action, reprimand him about it. His objective should be to utilize a means to remove the wrong. If this is not his objective, it is haram. Number three, requesting a fatwa, verdict. He may say to the mufti, my father, brother, spouse, or so and so has wronged me by doing such and such a thing. Is it permissible for him to do so? How can I save myself, claim my right, and remove the injustice? It is permissible due to necessity. However, the better and more accurate, more cautionary approach is to say, what do you say about a man, person, or a spouse who did such and such a thing? In this way, he will be able to achieve his objective without identifying any person. Nonetheless, it is permissible to reveal the identity of the person as proven from the hadith we will inshallah quote later on. غیبت کی بعض جائز صورتوں کا بیان. چھ مقامات پر غیبت کرنا جائز ہے. کسی صحیح شرعی مقصد کے لیے غیبت کرنا جائز ہے جبکہ اس کے بغیر اس تک پہنچنا ممکن نہ ہو, اور اس کے چھ اسباب ہیں. نمبر ایک, دست درازی کا ہونا. بس مظلوم کے لیے جائز ہے کہ وہ بادشاہ اور قاضی یا ایسے مجاز افسر وغیرہ کی طرف اپنا معاملہ لے جائے جن کے پاس حکمرانی کا اختیار یا ظالم کو سزا دے کر انصاف کرنے کی طاقت ہو, بس وہ جا کر کہے کہ مجھ پر فلاں شخص نے اس طرح زیادتی کی ہے. کیونکہ غیبت کا بیان چل رہا تھا اور غیبت کی جو ہے نا بہت سی اس کے جو نقصانات ہیں بیان کیے گئے, تو اب یہاں جو ہے اس میں کچھ چیزیں ایسی بیان کرتے ہیں کہ کچھ مقامات ایسے ہیں جہاں غیبت جائز ہوتی ہے, اور جہاں غیبت بظاہر یہ غیبت لگتی ہے, لیکن عام طور پر اگر آپ اس کا خلاصہ دیکھیں ان سب چیزوں کا, تو اپنی حاجت لے کر جانا یا اپنی چیز یا اپنا حق وصول کرنا اس کے اندر یہ ہے. پہلی بات جو بتایا کہ بھائی کسی پر اگر ظلم ہوا ہو, کسی کو کسی نے مارا ہو, پٹائی کی ہو, یا اس کی کوئی چیز چھین لی ہو, تو ایسے موقع پر جو ہے نا فرماتے ہیں کہ اس کے لیے جائز ہے کہ وہ کس کے ساتھ کرے, یہ کوئی بادشاہ, قاضی یا افسر, یا مطلب کہ کوئی اتھارٹی ہو, ایسی اتھارٹی کہ وہ اس سے اس کا بدلہ دلوا سکے.
ऐसे से जो है ये कहना कि भाई फलाने ने मुझ पे ये जुल्म किया है या फलाने ने इस तरह बात की है, तो फरमाते हैं कि वो गलत नहीं है, ये यानी उसमें गइबत में नहीं आ जाता। नंबर दो, खिलाफ शरा कामों के रोकने और बुराई के मुर्तकिब को राह रास पर लाने के लिए मदद हासिल करना, बस वो ऐसे शख्स से जिसकी बाबत उसे उम्मीद हो कि इसे खिलाफ शरा कामों से रोकने की कुव्वत है और उससे ये कहे कि फला शख्स ये बुराई कर रहा है, वो उसको इससे रोके या इसी तरह की कोई और बात कहे और मकसूद इसका सिर्फ यही हो कि इस बुराई का इजाला हो जाए। अगर ये मकसूद नहीं होगा तो ऐसी शिकायत हराम होगी। जैसे किसी को हमने किसी कोई गलत काम करते हुए देखा तो तरीका तो यह है कि भाई आप खुद किसी तरह से मोहब्बत से और हिकमत से उसको समझा दें, लेकिन बाज़ मरतबा ऐसा होता है कि हम खुद वो काम नहीं कर सकते, तो आप जानते हैं कि भाई कोई आदमी उसके करीब है और जो उसके लिए अथॉरिटी भी है और एक तरह से उसका इन्फ्लुएंस उस पर है, तो वो आदमी उसको ज़्यादा अच्छी तरह समझा सकता है। तो ऐसे मौके पर उस आदमी से ये कहना कि फ़लाँ आदमी फ़लाँ काम कर रहा है, आप उसको उससे रोकें, तो ये गीबत में नहीं आता, क्योंकि ये जो है सिर्फ उसकी इस्लाह मकसूद है। और यहाँ भी जो है ना बात वही है कि नीयत की वजह से जो ना बात बदल जाएगी, अगर उसकी नीयत ये ना हो बल्कि इसका मकसद ये हो कि भाई लोगों के अंदर उसको आम करना या लोगों में इस बात को फैलाना अगर हो तो फिर फरमाते हैं कि वो हराम हो जाएगा, लेकिन अगर उसको ये करने के लिए इजाज़त है। नंबर तीन, फतवा तलब करना, बस वो मुफ्ती से जाकर कहे कि मुझ पर मेरे भाई ने, बाप ने या मेरे खाविन ने या फला शख्स ने इस तरह जुल्म किया है, क्या इसे इसका हक हासिल है? अगर नहीं है तो इससे खलासी पाने और जुल्म को टालने और अपना हक वसूल करने का मेरे लिए क्या तरीका है? और इस तरह की कोई बात करे तो ये बहुत ज़रूर जायज़ है, लेकिन इसमें भी ज़्यादा मुहतात और अफजल तरीक़ा ये है कि वो इस तरह सवाल करे कि ऐसे आदमी या शख्स या खाविन के बारे में आपकी क्या राय है जिसका मामला और रवैया इस तरह है। इस तरह नाम लिए और मुतय्यन किए बग़ैर भी मकसद हासिल हो जाएगा, ताहम इसके बावजूद तायीन यानि नाम लेना भी जायज़ है, जैसा कि हम इसकी बाबत हदीस जिक्र करेंगे। तब यहाँ इसके अंदर तीसरे नंबर पर जो है ना आमतौर पर कभी कोई फतवा वगैरह लेने के लिए बहुत सी मरतबा दारुल इफ्ता में भी आपको जो है ना लिख कर पूछना पड़ता है, तो उस लिखने के अंदर अगर आदमी जो है ना अपने घर की हालत लिखे या मेरे भाई ने मुझ पर यह जुल्म किया या मेरे बाप ने मुझ पर यह जुल्म किया या ये कि खाविन ने, बीवी ने, जो भी है रिश्ता जो है लिख के और आप यूँ बताएं कि भाई, बहुत सी मरतबा लोग जो है ना ये फतवा पूछने में नाम भी लिखते हैं, मेरे भाई फलाने ने इस तरीके से नाम मिले, हालांकि उसकी इतनी ज़रूरत नहीं होती लेकिन एक लोग लिख देते हैं। तो फरमाएं कि अगर कोई लिख भी दे तो भी इसकी इजाज़त है, क्यों? कि वो इस वक्त फतवा पूछना चाहता है, वो अपना मालूम करना चाहता है। इसमें दो तरीके हैं, एक तो ये कि भाई उन्होंने ये जो जुल्म किया है, उन्होंने जो हरकत मेरे साथ की है, क्या इसकी इजाज़त है शरीयत में, क्या शरीयत में ये जायज़ है, एक तो ये। दूसरा ये कि भाई मैं कैसे उससे बच सकता हूँ, उन्होंने ये किया है मैं उससे कैसे बच सकता हूँ। फिर उसके बाद फरमाते हैं कि भाई ये दूसरा तरीका ये होता है कि आप ये बताएं कि भाई मैं अपना हक किस तरह वसूल कर सकता हूँ, क्योंकि आप देखेंगे कि मुफ्ती हजरात का मामला ये होता है कि आमतौर पर जो है ना सिर्फ फतवा दे देना नहीं होता, सिर्फ फतवा दे देना नहीं होता, फतवा देने के साथ साथ उनके लिए रास्ता बताना होता है कि भाई आप इस तरह नहीं उसको इस तरह कर लें, क्योंकि उसके नज़दीक यानी उसके नज़र में जो है ना शरीयत की दूसरे तरीके भी होते हैं, आसान तरीका या ये कि जो पॉसिबल हो उस वक्त उसके लिए सबसे आसान जो हो वो तरीका उसको बता दे। इसी वजह से फरमाते हैं कि मुफ्ती के लिए ये जो प्रैक्टिस करवाई जाती है उसमें ये भी प्रैक्टिस करवाई जाती है, एक तो है कि फतवा निकाल के दिखा दे आदमी किताबों से, इसके लिए भी वक्त लगता है, लेकिन बहरहाल उससे ज़्यादा जो है ना तजुर्बा उसके बाद आदमी ये सीखता है कि भाई अच्छा इसको इस तरीके से भी किया जा सकता है, ये तरीका भी उसका हो सकता है। तो यहाँ पर जो है ना वो बात बताइए। और दूसरा तरीका मसला पूछने का ये है किसी का नाम लिए बगैर कि भाई फलां अगर कोई आदमी ऐसा करे तो आप क्या कहते हैं उसके बारे में, इतना काफ़ी है, तो वो जब बता दे तो उसके हिसाब से ये। और बाज़ मरतबा जो है ख़ासतौर पर कम्युनिटी के अंदर ये मामला हो तो ऐसे वक्त जो है नाम लेकर पूछना बेहतर है, क्योंकि बाज़ मरतबा क्या होता है कि जिसके साथ वो मामला पेश आता है वो उससे उतना वाकिफ़ नहीं होता, लेकिन जिससे मसला पूछा जा रहा है वो उस दोनों से वाकिफ़ होता है, दोनों के बैकग्राउंड से वाकिफ़ होता है, तो उससे फिर फ़र्क पड़ जाता है बात बताने में, मसला पेश करने में, हल बताने में। इस वजह से जो है ये आपस में ये चीज़ों का ख्याल रखें। और इसमें तीन और बाकी रह गए, इंशाल्लाह इसको आइंदा पढ़ेंगे। अल्लाह तबारक व तआला अमल की तौफीक अता फरमाए।